माँ, मेरे सब्सक्राइबर चैनल पर रोज आते हैं वीडियो देखने के लिए और बहुत दिन से वीडियो नहीं डाली है। बस वीडियो बना रहा हूँ। आप बता दो दुकान से क्या क्या लाना है, मैं वीडियो बनाने के बाद ले आऊंगा। अच्छा, पेपर लिस्ट है, ठीक है, मुझे दे दो, मैं अभी थोड़ी देर के बाद चला जाऊंगा। अच्छा माँ सुनो, एक बात पूछनी थी आपसे। मैं वीडियो में जब भी आपका नाम लेता हूँ तो सब एंड तक वीडियो देखते हैं और वो वीडियो वायरल भी हो जाती है। माँ ऐसा लगता है आपके नाम में कोई शक्ति है। माँ कुछ तो बोलो, रिकॉर्डिंग चल रही है, सब लोग सुन रहे हैं मेरी आवाज। लो भाई, पेपर लिस्ट दे के माँ बाहर चली गई। भाई पता है मेरी माँ वीडियो में क्यों नहीं बोलती? माँ को लगता है कि कहीं बेटी की वीडियो